बहुत से ऐसे घरेलू उपाय हैं जिससे कि आप अपने बच्चे के सर्दी खांसी को ठीक कर सकते हैं। इन घरेलू उपाय में सबसे पहला है अदरक और शहद का पेस्ट। एक छोटा चम्मच अदरक का टुकड़ा लें, उसको छीलकर उसको कद्दूकस कर लें और उसका रस निकाल लें। अब इसमें 2 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 बार बच्चे को आधा चम्मच पिलाएं। ये उपाय बच्चों के खांसी पर काफी असरदार साबित होता है और खांसी के साथ साथ सर्दी जुकाम में भी काफी आराम देता है।